अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसिफ महमूद आपके अपने यूट्यूब चैनल चलते चलते विद टेक सॉल्वी में एक नई लेकिन इंतहाई मुनफरद और मुफीद वीडियो के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन इकराम, मेरा आज का टॉपिक खुश्क सर्दी की वजह से होने वाली खुश्क खांसी, उसके नतीजे में नज़ला, ज़ुकाम, सांस लेने में दुश्वारी और दीगर बहुत सारे मसाइल हैं जिनका सामना ख़ास तौर पर बच्चों को करना पड़ता है। इसका तदारक कैसा किया जाए, इसका एक बहुत ही आसान नुस्खा आपके साथ शेयर करने लगा। इस खास नुस्खे को मैंने मसाला जाती सब्ज़ चाय का नाम दिया है, यानी स्पाइस्ड ग्रीन टी। इसमें जो सबसे अहम कंपोनेंट है, जो जिसका कलीदी किरदार है नज़ला, ज़ुकाम और गले की खराश को दूर करने के लिए, वो है मिलट्टी। ये एक मटर के पौधे की तरह जड़ी बूटी होती है और बेल की तरह फैलती है और इसकी जड़ें ज़मीन के अंदर इंतहाई गहरी होती हैं। उन जड़ों को निकाल कर उबाल कर खुश्क किया जाता है और फिर उनको काबिल इस्तेमाल बनाया जाता है। ये मिसवाक की तरह की एक जड़ी बूटी है जिसे मिलट्टी कहते हैं और इसे सबसे अहम और कलीदी किरदार हासिल है इस पूरे नुस्खे में। बाकी अज़ा भी बहुत आम है, लेकिन इसका किरदार बहुत ही आम है। जैसे आप कह सकते हैं कि वो सारे अज़ा एक तरफ कर लें और इसका बाकी 50% किरदार उस पूरे नुस्खे में है, जो आपको सेहत और आसाइश बख्शने में कलीदी किरदार। नुस्खा बनाने में और इस्तेमाल करने में इंतहाई आसान है और बच्चे बड़े बहुत ही आराम और शौक़ से इसे पी सकते हैं। इसमें सिर्फ दो चीज़ों का ख्याल रखना है। एक, जो अज़ा आप इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी मिकदार कितनी होनी चाहिए और उनको किस तरतीब के साथ केटल में या हांडी में या बॉयल पानी में आपने डालते रहना है। ये आगे वीडियो में चल के आपको तरतीबवार में तफसील से बताऊंगा इंशाल्लाह। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो नाज़रीन, ये वो अज्जा हैं जो मैंने अपने स्पाइस्ड ग्रीन टी में इस्तेमाल करने हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं टॉप पे लहसुन, अदरक, लौंग, इलायची, दारचीनी, ग्रीन टी, काली मिर्च और हल्दी की तकरीबन 1/4 चम्मच। इसके साथ गुड़ का एक टुकड़ा आपको नज़र आ रहा होगा, तो ये सबसे आखिर में इस्तेमाल करने के काबिल है, वो भी हस्बे ज़ायक़ा। 3 कप चाय बनाने के लिए आपने केटल में 6 कप पानी लेना है और फिर इसे हल्की आंच में इतनी देर पकाना है कि वो 3 कप रह जाएं। सबसे पहले 6 कप पानी केटल में डालकर आपने हल्की आंच में चूल्हे पे चढ़ा देना है। जब पानी नीम गर्म हो जाए तो उसके अंदर 4 जो है लहसुन लंबाई में दरमियाने साइज़ के काट कर इसमें डाल देने हैं। इसके 2 मिनट बाद अदरक का 1 इंच का टुकड़ा इसी तरह लंबाई में दरमियाने साइज़ का काट कर डाल देना है। तेज़पात का आधा टुकड़ा, दारचीनी आधा इंच, 2 छोटी इलायची के दाने, 3 लौंग और 2 काली मिर्च साबुत, ये एक साथ डालनी है और इनके 5 मिनट डालने के बाद आपने मिलट्टी का आधी इंच का टुकड़ा डाल देना है। आप देख सकते हैं अदरक और लहसुन अच्छी तरह बॉयल हो चुके हैं। इसी मौके से फ़ायदा उठाते हुए एक और बात जो आपके इल्म में लाना ज़रूरी है। काली मिर्च के 2 दाने आप देख सकते हैं पानी की तह में स्पिनिंग कर रहे हैं। इनकी ये स्पिनिंग या उछलना इनके खालिस होने की निशानी है। केटल चूल्हे पर रखने के तकरीबन 20 मिनट के बाद हल्दी का 1/4 चाय का चम्मच आपने डाल दिया और इसके तकरीबन 10 मिनट के बाद सब्ज़ चाय 2 चम्मच चाय के आपने इसमें डाल देने। आप देख सकते हैं ये मसाला जाती मुरक्कब हल्की आंच पे तकरीबन 40 मिनट पकने के बाद 6 कप में से 3 कप बाकी रह गए हैं। गुड़ के शरबत या शहद की रंगत वाली स्पाइस्ड ग्रीन टी तैयार हो चुकी। तो नाज़रीन इकराम, स्पाइस्ड ग्रीन टी तैयार हो चुकी है, जिसके साथ आप लेमन और गुड़ का इस्तेमाल हस्बे ज़ायक़ा कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम।